हेलो दोस्तों, आप गोवा ट्रिप पर हैं और बीच घूम घूम कर परेशान हो गए हैं। कुछ अलग सा देखने का मन है तो हमारे साथ चलिए, हम आपको लेकर चलते हैं एक ऐसी जगह पर जहां जाकर आप बोलेंगे अयो इतने ऊपर से दूध गिरता, हमको तो पता ही नहीं था जी। क्योंकि ये है दूधसागर वाटरफॉल। इतना प्यारा झरना है जो शायद आपने कभी सपने में भी नहीं देखा होगा। ऊपर से गिरता हुआ झरना ऐसे लगता है जैसे दूध नीचे गिर रहा हो। यहाँ आप तैर भी सकते हैं और अपने परिवार और दोस्तों के साथ मजेदार दिन बिता सकते हैं। यहाँ तक आने के लिए आपको पहुँचना होगा कोलम स्टेशन। वहाँ से उतरने के बाद अगर आपके घुटनों में दम है तो पैदल चल देना, नहीं तो जीप से पहुंच जाना दूधसागर फॉल्स देखने। हुआ ना बीच से थोड़ा अलग। आपको यहाँ पर आकर कितना अच्छा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू।